मैं सास को जगह सोन देगो खर्राटे चालू कर दे ले बाने अब। ओ झंडू झंडू कहा रे झंडू कहा रे है कैसे चलना पड़ रहा तो चैन से सो नहीं जा रहा का जब मोए बंद कर ले चुपचाप सो जा। पहले तू तो कर ले अपने मोड़े बंद कैसे सो जा मैं तू खर्राटे ले रहा जो जोते नींद में भंगा और पार रहा है। अच्छा मैं खर्राटे ले रहा हूँ है मैं कहूँ खर्राटे ना ले तो ओ भैया मैं तो कान पता रे हमने तो कुछ सुनो ही ना है ये भूपा सिंह ले तो खर्राटे जी ले रहा होगा मैं ना ले तो कह रहे हो तो दे गई मेरा नाम क्यों ले रहे हो रे मेरा नाम क्यों ले रहे हो क्यों तू ले तो ना खर्राटे है ले तो ना तू तेने कब देखो रे मैं खर्राटे लेते वो हवाल सो रहे हो तो को ले रहा हूँ मैं ले रहा हूँ और को ले रहा हूँ मैं तो सुन रहा हूँ ते चक्कर में सारे मऊ बनाई वही बात रहे गज्जे रहे अब मैं सो रही हूँ अब देखा तू बेटी चो तो कौन सा खर्राटे ले तो है वो दे दे सारे काट दे उधर के अब मैंने सुन ली तो आवाज ले सारे खर्राटे कौन सा ले तो ले ओ मरी को मरेगो कैसा जी भीतरी सी पड़ी है कारे कलुआ खाटा पाऊंगा ना रही का दत्ती में जाके डरो है ठंडा लग रही तो जा झंडू लाता दइए बाने लाता दइए तो तेने क्यों ले ली अब अखी तू हाथ लगा के दिखा कारे झंडू तू चूतिया भूतिया है तुम बुद्धि ना तेरे सोवते वे मोड़ा में लाता दे रहे हैं एने को मामा खुदा खर्राटे ले रहो मैं नाम धर रहो है अरे तू ले रहो रे खर्राटे हे मैंने कंधे ले ले खर्राटे तो नू मैंने आज तक मैं जानतू ना खर्राटे कैसे होता है तू जानतू ना तो फिर तेने बताया कैसे रही कि खर्राटे ले रहो को ऐसा तो सब जानते ही हैं पर खर्राटे कैसे लेते हो ना जान तो यानी कि तू प्रैक्टिस कर रहा होगा कि खर्राटे कैसे लेते थे चक्कर में बाजने कर रहा होगा हैं ऐसा है मुंह मत फसावे बात ना मैं तो खर्राटे का क्यों ले रहो अरे मैं ना ले खर्राटे में ना उधर रहो तू तो को ले रहो मुंह का पता को ले रहो मैंने अपनी आंखें से सुना हुआ है आंखें से सुनते हैं देखते हैं कानन ने सुनवे का नहीं ऑर्डर ना देना पत्तो बे तो ऑटोमेटिक सुनते हैं ठीक है अपनी आंखें से देखो मैंने जी आवाज निकाल रहा हूँ देख तू देख मैं झूठो ना मत लगा बे बढ़िया रहेगा तू कि मैं तो कह रही है मैं ना खर्राटे ले ना ले बहुत बुरी सो हो जाएगी बुरी का करेगा तू है का करेगा खावेगा मुझे ढसेगो घोड़े का पी जाएगो तो घोड़े का पीने का मैं पेट खराब करना है मतलब तू पी जाएगा मैं घोड़े के हैं हाँ चल पी जा ले पी जा अरे बहन के लड़ रहे हैं तो ढक दे लड़ा फिर लड़ रहे हैं तो मैं तुम फिर ठंडा फंडा लाया ठंडा फंडा दूं कछु अगर मेरा तीसरा नेत्र खुलेगा तो मैं प्रकोप को झेल नहीं पाएगा पहले बता दे रहा हूँ बहुत देर रहेगी तुमने देने पे क्या लग रहे हैं बेटी जो तो बते सोन दे रहे ना ओ तो वो जाके साथ ताना आ रही है बोला तो तू खुरा का देनी पड़ेगी मोए कलुआ मत समझिए तू सारे पकट्टा में पसीटेंगो अच्छा पिछले दिन आगी मारो बोलेगो का ओए कलुआ की का तू का कह रहा कलुआ के बारे में का कह रहा तू द्वारा कियो कलुआ को समझ समझियो है तो मैं कैसे दिख रहा हूँ कैसे दिख रहा हूँ तो मैं कमजोर दिख रहा हूँ तू आ जा धुरंधर हुआ तो आ जा तू मोटे में चैटा वही तो चैट रहा तो वही तो चैटे नहीं पहले तू आ जा तेरे ज्यादा खुजली आ रही है तेरी खुजली मिटा दूं मिटा देगा आ जा तो आ जा मैं पीछे खुजा देना खुजली मच रही है बस है फिर से लेगा मजाक ना बात है मजाक ना कहता रहा हूँ पीछे खुजा दे मैं ये तो खुजली मिटाएगा भाई तेरा लाता क्यों दी रही मुंह में क्यों दी लाता कराटे का क्यों ले रहा हो मैं कराटे नहीं ले रहा तो उल्लू उल्लू को कर रहा वो तो मैं खांसी रहा हूँ खांसी आई अच्छा खांसी आ गई ऐसे खांसी आती होगी पहले बता नहीं सकता होगा खांसी आ रही है अब देखा तू सारे कौने ने को छींको आएगी नहीं छींक उठाए खंडा मार के देंगे भात देंगे सारे मार देंगे नहीं ने को अगर चू करेगी आवाज आएगी नहीं चू करेगी जानते खत्म कर दे सारे जानते खत्म चुपचाप सो जाओ का अभी बन नहीं ना है रो तो तू सो नहीं जा चुपचाप मोते ज्यादा इल्लू मत करे अनजान है कोई अरे आ बकी तो दे दंदे जावे दे दंदे कौन सा गा रहा है गाना है कौन सा गा रहा है जइए तो मैं पूछ रहा हूँ कौन सा गा रहा गाना बना दूं सारे वाले सिंगर ने एकदम फिटनेस ही बना देंगे ताए अपनी डोकई की सौगंध पे गाना गा रहा होगा और ने को आवाज निकाल रहा होगा अनजान है कोई बदनाम है कोई किसी को खबर कौन है वो
कलुआ है यही। अब अजी गयो, अब गयो कहाँ मत गयो, मैं सारे मत दे। हमारे को भैया री ए मम्मा क्या दे रहा रे, मैंने क्या कही है? ओह तेने कछु कही ना, इतने भयंकर भयंकर डरावने गाने गा रहे हैं। ओ मैंने क्या गाया भैया, मैंने तो बगी चीखो ना काजू ना है। त्यो मतलब जी है क्या बगी मेव काना फूट गए। अब देख रहे हो नाम बोल ले रो संग में के देख रहा मंडर पा रहे हैं तो ये अब तो ठुके बेटे बचना है। जा अपनी खाटे ले उनकर याद चल, यहाँ नहीं सोगा जा। नहीं सोवेंगो नहीं, कोई रोक के दिखा देवे और तो बकर हो जा, सो कर ले जा, अब तो नहीं सोऊंगो। झंडू दिए सारे मत दे बेटी चोद मत ए झाड़े पाले में मरे मरा जाएगा बहने को मामा ये ठहरो हो जोई। हम कह रहे हैं कहूँ और सो जा, आधी सी रात निकाल दी सारे ने जोई। तेरे पास लास्ट चांस है, लास्ट। रज को कुछ को तो मेरे जाई में, अरे मेरी रजाई में को कुछ को है। ओए निकल जा मते, है ठाड़ो ये कह रहे जरगदा निकल जा मते, कह रहे काकू निकल जाऊं जा पे मैं सोए रहो उठ जा। कुछ का बेटी चेत पता नहीं जाई गिनाए 200 पूरी रजाई में बास और कर दई होगी। और तू कब आएगा कुछ को रजा में ना, मेरी रजाई में को भैया मुझे नहीं ना पता पर बारी दिख रहा ना कुछ को जा भीतर दे सारे में ऊपर ते लाता घूसा भाल निकल तो है मैं हूं बोले। हाँ तो निकल फटाफट जाओ चल खजेला से सारे में ऐसी दिखा रही है। तू जाओ कुछ क्यों करे हैं, पूरी की पूरी तरह बिस्तर खराब कर दो मैं मोर खा लिया जाई पे संग मैं ना निकल रो देख रहा है दादागिरी। हट जाओगे कचूले दे के जाओ फिर नहीं सोऊंगो ना हटरो। क्यों नहीं हटेगो रे, मोए खाट खाली मिली है मैं सोएगो। पहले मैंने पुच्छी है, ओहो तेने पुछ ली मतलब ते ही है गई। तू कहूँ जाके बैठ जाओ तो मतलब ते हो जाएगा वो। मत हटियो रे, नहीं सोवत रहियो। मैं क्यों हट जाऊं, वो तो खाली खाट मिली मैं सोएगो। मैं आने कहूँ सोए अब खाली क्यों छोड़ी, सरकारी काटेंगे कचू जितने ही अकेले की ना आते ताय खाली मिलेगी बुई सोवे वो। पहले हम सोए रहे जाते तो क्या करे, अब हम सोए रहे अब माई है बस जे जाओ न करो। अरे मोदी करिए ऐसा नहीं मानेंगे जे तो बकरो जा सो कर ले जाऊं तो सोए रहूं। ओहो आराम का मामला, इसको बोलते हैं आराम का मामला, आराम की नींद। मस्त अकेले फटक कर कैसे जा तू तेरे बंद कर ले, मैं क्या पता कुछ रख जा घर जा रहा हूं मैं। देख रहा सारे ने अपन सबकी सब अपने मुंह खींच लिए रजाई कार ढंग देना उड़ सका तो का। अरे तो मैं वार उड़ रहूं, मैं उड़ू नहीं तेने सब अपने मुंह खींच लिए। सूखा मुंह तो लग रही है तू धुनो नहीं पड़े। अरे मेरे बात खींच ले जाओ अपने मुंह। अब सही है, अब मत खींच लियो। ओए रात को आऊंगा मैं, तुझे ले जाऊंगा मैं, फिल्म दिखाऊंगा मैं, शेयर कराऊंगा मैं। अरे चोरी से आना चुपके से आना, अच्छी नहीं दिल लगी। तुझ में मार पड़ेगी, तुझ में मार पड़ेगी। ओए मैं बीच में क्यों गा रहा हूँ रे, मैं गाने की तो जे को गा रहा तू को देखो मारो। हम देंगे ऐसे ही गावेंगे, ऐसे ही रोक के दिखाऊ। जागी काला को जा रही है, आजो जा मैं ढगते दे दो आजो। मेरा चांद मुझे आया है नजर, चंदा मामा से प्यारा मेरा मामा, अब फटने वाला है तेरा पजामा। भीगी हुई है रात मगर जल रहे हैं हम, होने लगी बरसात मगर जल रहे हैं हम। गाऊ रे सब गाऊ बेटी जो जगह मत सुन दो कह रहे जा मलारा बंदा कर ले होगा सुना दूं वाला। अम्मा तो बोल रही हो ओ सर कायले ओ खटिया जाड़ा लगे, जाड़ी में बलमा प्यारा लगे। अब लगेंगे जाड़ी में बलमा प्यारे देख सारे न में